खसरा एक वायरल बीमारी है जो शदीद बीमार होने का सबब बन सकती है इससे निमोनिया बहरापन दिमागी इन्फेक्शन और बाज औकात मौत भी वाक़ हो सकती है और ये लोगों में सांस लेने छींकने या खांसने से भी आसानी से फैल सकती है ये मतदी तरीन बीमारियों में से एक बीमारी है आप खसरे के किसी मरीज के साथ एक ही कमरे में मौजूद हों तो आपको ये बीमारी महज दो घंटों के अंदर मुंतकिल हो सकती है खसरे के कुछ आम अलामत ये हैं: सुर्ख धब्बेदार दाने बुखार या सर्दी लगने जैसी अलामत पानी से भरी गुलाबी आंखें खांसी नाक बहना दाने आमतौर पर दीगर अलामत के तकरीबन तीन से सात दिन बाद जाहिर होना शुरू हो जाते हैं ये चेहरे पर शुरू होते हैं और आपके जिस्म के बाकी हिस्सों में फैल सकते हैं अगर आप में खसरे की कोई अलामत हैं तो आपको फौरी तौर पर तभी मशवरा लेना चाहिए अपने फैमिली डॉक्टर नर्स वैक्सीनेटर या फार्मासिस्ट को कॉल करें या हेल्पलाइन को जीरो एट पर कॉल करें यह जरूरी है कि आप पहले से कॉल किए बगैर किसी अस्पताल या तभी मरकजा ना जाएं क्योंकि आपसे ये बीमारी दूसरे लोगों में मुंतकिल होने का खतरा हो सकता है मुंदरजा जेल ग्रुपों के लोगों को खसरे से शदीद बीमार होने का ज्यादा खतरा पेश हो सकता है दायमी बीमारी या कमजोर मुदाफती निज़ाम वाले कुछ लोग पांच साल से कम उम्र के ऐसे बच्चे जिनको एम वैक्सीन की कम अज कम एक खुराक नहीं मिली बारह माह से कम उम्र के ऐसे बच्चे जो पहली खुराक हासिल करने के लिए बहुत छोटे हैं उम्र रसीदा अफराद और हामला खात अगर आपको खसरा हो जाए तो आपको घर में रहने और अलग थलग रहने की जरूरत होगी मुकम्मल तौर पर सेहत याब होने में तकरीबन सात से दस दिन लगते हैं लेकिन आप दाने निकलने के चार दिन बाद घर से बाहर निकल सकते हैं बशर्ते कि कोई माहिर सेहत आपको बताए कि घर से बाहर निकलना महफूज है दस में से एक शख्स को खसरे की ज्यादा शदीद आलाम की वजह से अस्पताल जाने की जरूरत पड़ सकती है आपको खसरा होने का इम्कान नहीं है अगर आपको पहले खसरा हो चुका है वैक्सीन की दो खुराकें लग चुकी हों और दूसरी खुराक लगे हुए एक माह से ज्यादा अरसा गुजर चुका है आपका खून का टेस्ट हुआ हो जिससे जाहिर होता हो कि आप में खसरे के खिलाफ कुत मुदाफत है अगर आप या आपका 12 माह से कम उम्र का बच्चा खसरे में मुबतला किसी शख्स के करीब रहे हैं और आपको वैक्सीन नहीं लगी हो तो आपको अपने डॉक्टर नर्स वैक्सीनेटर या फार्मासिस्ट ऐसी रहा चाहिए हो सकता है कि आपको खसरे से बचाव के लिए एक इंजेक्शन लगाया जाए आपको तकरीबन चौदह दिनों के लिए अलग थलग रहने की भी जरूरत होगी आपका डॉक्टर नर्स वैक्सीनेटर या फार्मासिस्ट आपको बता सकता है कि आपको कब और कितने अरसे के लिए अलग थलग रहने की जरूरत है अगर आप में खसरे के खिलाफ कुत मुदाफत हो तो खसरे में मुबतला किसी शख्स के साथ है या आप अपने आबाई मुल्क से अपनी की हैसियत को चेक करना चाहते हैं तो बरबानी अपने हेल्थ केयर प्रोवाइडर से बात करें किसी भी तरह के दीगर मालूम के लिए अपने डॉक्टर नर्स या फार्मास बात करें आप हेल्थ लाइन को जीरो एट डबल पर एक मुफ्त कॉल कर सकते हैं या मजीद मालूम के लिए इन्फो डॉट हेल्थ डॉट हमारी कसीर या एथनिक कम्युनिटीज़ के लिए सबसे अहम चीजों में सेहत और तंदुरुस्ती भी शामिल है 2022 में हमने मुल्क भर में सेहत की इवेंट्स का एक सिलसिला चलाया था और आपने हमें बताया था कि आप ऑटिया रोवा न्यूजीलैंड में दस्तियाब सेहत की खिदमत के बारे में मज़ीद जानना चाहते हैं लिहाजा हमने वीडियोस की एक सीरीज बनाने के लिए ते फातुरा के साथ शिरकत दारी की है ताकि लोगो को ये समझने में मदद दी जा सके की खसरा क्या है वायरस की अलामत क्या है और अपने आप की हिफाजत कैसे की जाए